क्या आपका पासपोर्ट ड्रॉयर में धूल खा रहा है? अब उसे काम पे लगाने का वक्त आ गया है। मालदा में स्किल कंस्ट्रक्शन वर्कर्स की अर्जेंट जरूरत है। ब्रिकलेयर्स और रोड कंस्ट्रक्शन स्टाफ के लिए फुल टाइम जॉब्स, सैलरी अप टू 1.5 लाख पर मंथ। गल्फ एक्सपीरियंस वालों को एक्स्ट्रा प्रेफरेंस दी जाएगी। सीट्स लिमिटेड है, देर मत करो। रेफरेंस भी वेलकम है। अप्लाई करने के लिए ये QR कोड स्कैन करो या DM करो।